आज की भागदौड़ भरी जिंदगी में हम अक्सर अपनी सेहत को नजरअंदाज कर देते हैं, जिसका परिणाम होता है पुराने और जटिल रोग। आयुर्वेद में हर समस्या का स्थायी और प्राकृतिक समाधान है। शाश्वत आयुर्वेद पंचकर्म एवं क्षार सूत्र क्लिनिक, इंदौर में डॉक्टर अनुरुचि सोलंकी आपकी सेहत का ख्याल रखती हैं। यहाँ एसिडिटी, पुरानी सर्दी खांसी, साइनुसाइटिस, सिर दर्द, स्त्री रोग, मोटापा, थायराइड, जोड़ दर्द, गठिया, माइग्रेन, चर्म रोग और अल्सरेटिव कोलाइटिस जैसी समस्याओं का इलाज पंचकर्म विधि से किया जाता है। पंचकर्म से शरीर को विषाक्त पदार्थों से मुक्त कर रोगों की जड़ को ठीक किया जाता है, जिससे आपका शरीर और मन दोनों स्वस्थ बनते हैं। तो अपनी सेहत को नया जीवन देने के लिए आज ही शाश्वत आयुर्वेद पंचकर्म एवं क्षार सूत्र क्लिनिक इंदौर में संपर्क करें।